अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी होस्ट आयशा आपके चैनल फूड एंड डेकोरेशन में। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जो रेमेडी आपके साथ शेयर करने लगी हूँ ये बहुत ही मुफीद और करामत साबित होती है। सबसे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। तो आज जिस चीज़ के बारे में मैं बता रही हूँ कि अक्सर बच्चों या बड़ों को खांसी हो जाती है, गले में ख़राश है, खांसी है, आवाज़ बैठ जाती है, तो इसके लिए बहुत अच्छा एक देसी छोटा सा टोटका है, रेमेडी है ये। आप इसको ज़रूर यूज़ कीजिए। हम बच्चों को अवॉइड करते हैं कि कफ सिरप ना दें, या प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं तो वो अवॉइड करती हैं कि कफ सिरप नहीं लें, इसके बगैर ही आराम आ जाए। तो अगर आपको खांसी है, गले में दर्द हो रही है, ख़राश है, आवाज़ बैठ गई है, तो उसके लिए बेहतरीन इलाज ये मैंने ली है मलेठी। मलेठी आपको आराम से पंसार की दुकान से मिल जाती है। तो यहाँ मैंने इसको छुरी के साथ काट के छोटे टुकड़े कर दिया ताकि आराम से आप इसको, आपने क्या करना है कि इसको मुंह के अंदर रखना है, इसी तरह से बस ये एक टुकड़ा आप मुंह के अंदर रख लें और उसको चूसते रहें, उसका पानी निकाल के अंदर अपने करते रहें। उससे ये होगा कि जो गले की ख़राश है, खांसी है, आप 1 से 2 दिन करेंगे ये तो 1 दिन में ही आपको फ़र्क महसूस होगा, लेकिन दूसरे दिन 2 दिन करने से फ़ौरन मतलब आपको बिल्कुल आपकी जो खांसी है, आपकी जो ख़राश है गले में, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। तो दिन में 1 दफ़ा इसको यूज़ करें, फिर दूसरे दिन यूज़ करें, या आप सुबह शाम 2 दफ़ा यूज़ करें और फिर अगले दिन 1 दफ़ा यूज़ करें, तो आप देखेंगे कि बहुत ज़्यादा आपको फ़र्क पड़ेगा इससे। अगर खांसी किसी तरह भी नहीं जा रही तो आप ये मलेठी इस्तेमाल करें, इससे आपकी खांसी मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगी। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप मेरी इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ करेंगे और मुझे फ़ीडबैक देना मत भूलिएगा। अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ दोबारा हाज़िर होंगी। अल्लाह हाफ़िज़।